क्या होगा अगर सांप और नीले तोते की लड़ाई हो जाए? सांप तो जहरीला और खतरनाक है, लेकिन क्या नीले तोते अपनी अकल और सहयोग से जीत सकते हैं? आइए जानते हैं। हर रोज सांप आता और एक नन्हा तोता उठा कर ले जाता। तोते परेशान थे, लेकिन एक दिन सब ने मिलकर एक योजना बनाई। जब सांप दोबारा आया तो सभी नीले तोतों ने उसे घेर लिया और उसकी खूब पिटाई की। सांप डर कर भाग गया और फिर कभी वापस नहीं आया। अब सब नीले तोते खुशी से रहने लगे, लेकिन एक तोता अब भी रो रहा है क्योंकि आपने उसकी वीडियो को लाइक नहीं किया। लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है।